अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इंस्टेंट डेज़र्ट की रेसिपी आपके साथ शेयर करें। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में मैंने इसे बना के दिखाया है। बहुत क्रीमी फ्लेवर में बनी है फ्रेंड्स। कहीं भी अगर आप मेहमानों के सामने रखोगे ना तो आपकी ढेर सारी तारीफ होगी। इसकी लेयर तो आप देख सकते हो और टेस्ट तो बस पूछिए मत। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल पर विज़िट ज़रूर करें और अगर रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में हमने घर में रखे हुए सामान से ये बनाया है। मेहमानों को सर्व करने में, छोटी मोटी पार्टीज़ वगैरह में ये आपके बहुत काम आएगा। तो स्वीट डिश खाने का दिल करे तो रेसिपी ज़रूर ट्राई